आपको क्या लगता है दुनिया की सबसे लंबी बारिश कब तक चली थी? 10 दिन, 10 महीने, 1 साल, 2 साल, कितना? बिल्कुल नहीं, ये बारिश चली थी पूरे 3 सालों तक कंटिन्यू। एक भी दिन के लिए बारिश बंद नहीं हुई थी। कंटिन्यू 881 डेज तक ये बारिश लगातार हुई। सन 1913 से लेके 1916 तक अमेरिका में एक छोटा सा गाँव है होनोमुक माकी, यहाँ हुई थी। अगर आपको ये चीज फैसिनेटिंग लग रही है तो ये तो कुछ भी नहीं है। इससे भी भारी बारिश तो हुई थी अमेरिका के हवाई में। चली तो ये एक ही साल थी, लेकिन इतनी तेज और इसकी इंटेंसिटी बहुत ज्यादा थी। 331 दिन तक लगातार बारिश होने के बाद ये पूरा शहर पानी में डूब गया।